नमस्कार, खबर समय जगत में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आइए नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। विधायक विशाल पटेल कृषि अधिकारी और राजस्व अमले के साथ बीती रात तेज बारिश और ओले गिरने से देपालपुर क्षेत्र के किसानों की फसलों को खासा नुकसान हुआ। उनको खेतों में पहुंचे और फसलों का जायजा लिया। बीती रात तेज बारिश और ओले गिरने से देपालपुर क्षेत्र के कई गाँव के किसानों की फसलें बर्बाद हो गयी। यहाँ के नेवरी, चटवाड़ा, हरनासा, सगड़ौद, चिकलौंडा सहित कई गाँव में खेत में खड़ी हुई गेहूं और अन्य फसलें ओले गिरने से खेत में चादर की तरह बिछ गयीं। जिसके बाद देपालपुर विधायक विशाल पटेल कृषि अधिकारियों एवं राजस्व अमले के साथ क्षेत्र के किसानों के खेतों में पहुंचे और फसलों का जायजा लिया। विधायक ने खुद खेतों में घूमकर फसलों को देखा और अधिकारियों को भी बताते हुए किसानों से कहा कि मैंने कृषि मंत्री से बात की है, जो भी हो सकेगा बीमे की राशि और मुआवजा दिलवाने का प्रयास करूंगा। ये 10-15 बीघे के गेहूँ थे, गार पड़ी रात को 12 बजे, इसमें सब आड़े सो गए, सब गार नष्ट हो गए। विधायक जी आए, जो करेंगे वो देखा जाएगा। क्या अभी विधायक जी आए, क्या हुआ है? उनने देखा, सर्वे करा है और अफसर लोग भी आए, उनने भी सर्वे करा है। वो जो मुआवजा देंगे वो सही। कल रात को जो बारिश हुई है, बारिश के साथ में हवा भी चली और ओले भी गिरे, तो उसके फलस्वरूप देख रहे हैं हम कि फसलें आड़ी पड़ गई हैं और जहाँ पर परिपक्वता की स्थिति में थी गेहूं की फसल, वहाँ पर उसके दाने खिलने की समस्या आ रही है। इससे निश्चित रूप से कृषक को नुकसान हो रहा है। ये एक प्राकृतिक मार है। ऐसी स्थिति में क्षेत्र के ज़्यादातर कृषक बीमित हैं और उनको उसका लाभ मिलेगा, ऐसी मुझे लगभग कितना नुकसान हुआ होगा किसानों को अभी जो आपने आज आंकड़ा लिया? प्रथम दृष्टया तो ऐसा लग रहा है कि कहीं पर 20%, कहीं पर 40%, और जहाँ पर वो फसल लेट सोइंग हुआ है वहाँ पर 1.5 से 2 फीट जमीन से जो ऊपर है वहाँ पर तो बल्कि फायदा भी होगा, उसको एक पानी अतिरिक्त मिल गया है और उसको कोई नुकसानी भी नहीं हुई। खबर समय जगत के लिए देपालपुर से पारस बारोट की रिपोर्ट। देश प्रदेश की खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए खबर समय जगत।